जानती हो, जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था ना, तो मुझे सच में यकीन नहीं हुआ कि इतनी बड़ी दुनिया में कोई इतना खूबसूरत भी भला कैसे हो सकता है। तुम बिल्कुल किसी सपने की तरह मेरे सामने खड़ी थी। तुम्हारी ड्रेसिंग, तुम्हारा अंदाज, सब कुछ इतना क्लासी था कि मैं बस तुम्हें देखता ही रह गया। और मैं तो उस भीड़ में एकदम सिंपल सा, पुरानी जीन्स पहने, हाथों पर मेहनत की लकीरें और कुछ किताबें। तुम शायद मुझे देखकर सोच रही थी कि ये लड़का तो बिल्कुल अलग है, हमारी दुनिया से बाहर का। और हाँ, सच भी तो था। तुम एक अमीर ख़ानदान की लड़की, बड़ी बड़ी गाड़ियों और महलों की ज़िंदगी में पली बड़ी। और मैं तो बस एक छोटा सा लड़का, जिसके पास बस सपने थे, उम्मीदें थीं और दिल में ढेर सारा प्यार। लेकिन पता है, उस पल मुझे सिर्फ इतना लगा कि मैं तुमसे बात करूं, बस एक बार तुम्हारी आवाज़ सुन लूं। और जब मैंने हिम्मत करके कहा हाय, तब तुम्हारी आंखों की चमक वो सीधे दिल में उतर गई। और तुम्हारी आंखों में थोड़ा गुस्सा भी था, क्योंकि तब तक मैं तुम्हारे लिए अनजान था। और एक अनजान लड़का कैसे तुम्हें हाय कर सकता है। तुमने शायद सोचा भी नहीं होगा कि मैं इतना खुलकर तुमसे बातें कर पाऊँगा। लेकिन उस दिन जाने क्यों, तुम्हारे सामने मैं ख़ुद को बिल्कुल नया महसूस कर रहा था। तुम हंस रही थी मेरी बातों पर, और मुझे लग रहा था जैसे दुनिया की सारी खुशियाँ मुझे मिल गई हों। धीरे धीरे हमारी मुलाकातें बढ़ती गईं, कभी कैफ़े में, कभी लाइब्रेरी में, कभी रास्तों पर अचानक मिल जाना। और हर बार तुम्हें देखकर मुझे लगता था कि ये पल कभी ख़त्म ही ना हो। तुम जब हंसती थी ना, तो यकीन मानो, मेरी सारी थकान, सारे दर्द, सारे गम सब गायब हो जाते थे। मुझे पता है, तुम्हें हमेशा यही लगा कि मैं गरीब हूँ। मेरे पास ना ब्रांडेड कपड़े हैं, ना बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, ना वो सब चीज़ें जो तुम्हारे आसपास के लोग दिखावा करने के लिए रखते हैं। तुमने कई बार मुझे चुपके से देखा होगा, शायद सोचा होगा कि ये लड़का इतना अलग क्यों है। लेकिन मुझे तुमसे कभी डर नहीं लगा, क्योंकि मुझे हमेशा यकीन था कि तुम मेरे पैसों से नहीं, मेरे दिल से मिल रही हो। तुम्हें याद है वो दिन जब हम दोनों बारिश में भीग गए थे। तुम्हारी गाड़ी कहीं दूर खड़ी थी और हम दोनों पेड़ के नीचे छुपने की कोशिश कर रहे थे। तुम घबरा रही थी कि कहीं लोग देख ना लें, लेकिन मैं तुम्हारी आंखों में बस वो मासूमियत देख रहा था। मैंने तुम्हें अपनी शर्ट से ढकने की कोशिश की थी, और तुम हंसते हंसते बोली थी, ये छोटी सी शर्ट मुझे कैसे बचाएगी। उस पल मुझे लगा, अगर दुनिया की सारी मुश्किलें भी आ जाएं, तो मैं अपनी दोनों बाहों से तुम्हें हमेशा बचा सकता हूँ। धीरे धीरे हमारी बातें लंबी होती गईं। तुम अपने सपनों के बारे में बताती गईं, मैं अपने स्ट्रगल के बारे में बताता गया। तुम कहती कि तुम्हें एक ऐसा घर चाहिए जहाँ सुकून हो, जहाँ सिर्फ प्यार हो। और मैं मन ही मन सोचता था कि काश मैं वो सपना पूरा कर पाऊँ। मुझे याद है जब एक दिन तुम रो रही थीं, क्योंकि तुम्हारे घर वालों ने तुम्हें डांटा था। तुमने मुझसे कहा था, तुम समझते हो ना, मैं अंदर से कितनी अकेली हूँ। हाँ, और उस दिन मैंने ठान लिया कि चाहे मैं गरीब रहूँ या अमीर बनूँ, तुम्हें कभी अकेला महसूस नहीं होने दूँगा।
तुम्हारी हंसी मेरे लिए दुआ की तरह है। मैं सोचता हूँ तुम्हें हमेशा मुस्कुराता हुआ देखूं, और इसलिए कभी कभी मजाक भी करता हूँ ताकि तुम्हें हंसी आ जाए। तुम्हें छेड़ता हूँ बस ताकि तुम्हारी आंखों की वो चमक बनी रहे। लेकिन डार्लिंग, सच कहूँ तो कई बार डर भी लगता है। डर ये कि कहीं तुम्हारे घर वाले मुझे ठुकरा ना दें, कहीं क्लास डिफरेंस हमारे बीच दीवार ना बन जाए। पर तुम्हारे साथ रहते हुए मुझे हमेशा लगता था कि प्यार किसी दीवार को नहीं मानता। तुमने कभी नोटिस किया है, जब तुम मेरी आंखों में देखती हो तो मैं कुछ बोल ही नहीं पाता। ऐसा लगता है जैसे सारी बातें वहीं अटक गई हों, और फिर तुम मुस्कुरा कर कहती हो, चुप क्यों? उस पल मैं बस यही सोचता हूँ कि काश तुम मेरे दिल की धड़कनें सुन पाती। धीरे धीरे मैं तुम्हारे लिए सपने देखने लगा। सोचा था एक दिन हम दोनों साथ बैठेंगे, हाथों में हाथ लेकर अपने फ्यूचर की बातें करेंगे। तुम कॉफ़ी बनाओगी, मैं कहानियाँ सुनाऊंगा। हम अपने बच्चों के नाम सोचेंगे, अपने घर की दीवारों पर रंग चुनेंगे। मैं बालकोनी में न्यूज़पेपर पढ़ूंगा और तुम मुझे तंग करोगी। हम दोनों छोटी छोटी बातों पर लड़ेंगे, फिर तुरंत मान भी जाएंगे। हाँ, अच्छा तुम मुझे मनाया तो करोगी ना? हाँ, मैं तुम्हें नाराज़ ही नहीं होने दूंगा। ये सब सपने मैं हर रात देखता था। हर बार यही दुआ करता था कि काश तुम्हें भी मेरी आंखों में अपना फ्यूचर दिखाई दे। लेकिन हाँ, मैं ये सब कहते हुए हमेशा चुप रहता था, क्योंकि मैं जानता था अगर मैंने सच बोला कि मैं गरीब हूँ तो शायद तुम्हारा भरोसा टूट जाए। तुम्हें लगे कि मैं तुम्हें खुश नहीं रख पाऊँगा। आज जब मैं ये सब तुम्हें बता रहा हूँ तो मेरा दिल डर भी रहा है और धड़क भी रहा है, क्योंकि अब मुझे सच बताना है। तुम सोचती रहीं कि मैं गरीब हूँ। तुमने मुझे बिना पैसों, बिना शोहरत के चाहा, और यही मेरी सबसे बड़ी जीत है। लेकिन अब वो राज बताने का समय आ गया है जो मैंने छुपा रखा था। डार्लिंग, सच ये है कि मैं गरीब नहीं हूँ। हाँ, मैंने कभी तुम्हें बताया ही नहीं। मेरे पास वो सब कुछ है जो तुम्हारी दुनिया चाहती है। बड़ा घर, गाड़ियाँ, एक बड़ा कारोबार, सब कुछ है मेरे पास। लेकिन मैंने कभी तुम्हें ये नहीं दिखाया। क्यों? क्योंकि मैं जानता था कि क्या कोई मुझे सिर्फ मेरे दिल के लिए चाहेगा, ना कि मेरे पैसों के लिए। और जब तुमने मुझे अपनाया, मेरी हंसी पर हंसी, मेरी बातों में सुकून पाया, तो मुझे यकीन हो गया कि तुम वही लड़की हो जिसके लिए मैं सारी ज़िंदगी इंतज़ार कर रहा था। तुम चौंक क्यों गई? तुम चौंक गई ना? हाँ, मैं वही गरीब लड़का हूँ जिससे तुम प्यार करती हो। लेकिन अब तुम्हें ये भी जानना होगा कि मैं उस अमीरी में भी वैसा ही सिंपल इंसान हूँ। मेरे लिए सबसे बड़ी दौलत तुम हो और तुम्हारा साथ है। अब सोचो, हम दोनों का फ्यूचर कैसा होगा। अब कोई रोक टोक नहीं, कोई फ़र्क नहीं, सिर्फ तुम और मैं और हमारा प्यार। हम वो सारे सपने पूरे करेंगे जो हमने देखे हैं। तुम्हारी बालकनी होगी, मेरी कॉफ़ी होगी, हमारे बच्चों की हंसी होगी, और सबसे ज़्यादा होगा हमारा साथ जो एक दूसरे के लिए होगा। मैं वादा करता हूँ, चाहे मैं गरीब कहलाऊँ या अमीर, मेरे लिए तुम्हारी अहमियत कभी नहीं बदलेगी। तो मेरी पहली मोहब्बत हो, मेरी आखिरी चाहत हो, और मेरी पूरी ज़िंदगी हो।